तस्कीना, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? अच्छा, अब मुझे बताओ, आपको पता है सैलाब आया हुआ है? पता है, टीवी में देखा है? तो आप क्या कहना चाहोगी सैलाब वालों के बारे में? मैं कहना चाहती हूँ कि सैलाब वालों की मदद करो। वेरी गुड, आप चाहती हो कि उनकी मदद की जाए? वेरी गुड, शाबाश। उनको खाना दो। उनको खाना दें? थैंक यू बेटी।